हेलो एवरीवन। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हुनर 10th लाइट के बारे में। तो चले दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, इस मोबाइल का प्राइस 13,999 है और यह मोबाइल जल्दी ही इंडिया में लॉन्च होने वाला है। और इसका फ्रंट कैमरा 24 मेगापिक्सल का है और बैक कैमरा डबल दी गई है और इसका फिंगरप्रिंट दिया गया है और इसमें फ्लैश लाइट दी गई है। और इसकी बैटरी की बात की जाए तो इसकी बैटरी 34 mAh की है और इसका प्रोसेसर की बात किया जाए तो 9.0 एंड्रॉयड है। और इस मोबाइल का रैम 4G और 6G है और इसका इंटरनल 64 GB और 128 GB है। और इसमें आप मेमोरी कार्ड 512 GB तक लगा सकते हैं। और दोस्तों इसका डिस्प्ले की बात की जाए तो 6.5 इंच का है HD। दोस्तों ये मोबाइल इंडिया में जल्दी ही लॉन्च होने वाला है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन बटन को प्रेस कर दे, जिससे नए वीडियो का अपडेट आपको मिल सके।